सबसे पहले ये वाला सॉन्ग इफेक्ट्स। अरे बाप रे। अभी के टाइम में ऐसा सॉन्ग इफेक्ट बहुत ज़्यादा कॉमेडी वीडियो में वायरल हो रहा। तो आप लोग जानना चाहते हो ये कहाँ से डाउनलोड करता है नो कॉपीराइट सॉन्ग इफेक्ट। तो चलो आज बताते हैं। चलते हैं फ़ोन के स्क्रीन पर। फ़ोन के स्क्रीन पर आके सबसे पहले क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना। क्रोम ब्राउज़र को ओपन करते ही यहाँ लिखना है माई इंसेंट। ये माइन इंसेंट एक वेबसाइट है सॉन्ग इफेक्ट का। इधर आ गया, इस पर क्लिक करना। यहाँ वो सारा नो कॉपीराइट सॉन्ग इफेक्ट आ जाएगा। आप सब इस पे क्लिक, रेड रेड बटन दिख रहा है, इस पे क्लिक करके सुन लेना। पहले देख सकते हो कैसा ये सब ट्रेंडिंग सॉन्ग इफेक्ट है जो रील में लगाता वायरल हो जाता है, बहुत ज़्यादा वायरल होता है। इससे रीच बढ़ता है रील का। देखा? अरे बाप रे। अरे बाप रे, ये अभी कुछ दिन पहले बहुत ट्रेंड चल रहा था ये सॉन्ग इफेक्ट। अरे बाप रे। तो इसको डाउनलोड करने के लिए यहाँ नीचे लिखा हुआ, इस पर क्लिक करना और ऊपर स्क्रॉल करना। यहाँ डाउनलोड लिखा है, इस पर क्लिक कर देना। डाउनलोड हो गया, डाउनलोड होगा, ओपन भी हो गया। यहाँ आप लोग को डाउनलोड करने के लिए बता ही दिए। आप लोग जो भी एप्लीकेशन एडिट करने के लिए यूज करते हो, आप लोग उस एप्लीकेशन में वहाँ से शेयर करके आप लोग एडिट कर सकते हो। आप लोग का वीडियो कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके जाना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।